रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व्यूअर्स, आज मैं आपको रेशमी कबाब की तरकीब बताने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने लिया है तकरीबन 1 किलो चिकन का कीमा, क्योंकि रेशमी कबाब हमेशा चिकन के कीमे से बनते हैं। और साथ में मैंने लिया है हस्बे ज़रूरत हरा धनिया, नमक और उसके साथ लहसुन पाउडर, कुटी हुई काली मिर्च, कुटी हुई लाल मिर्च और उसके साथ मैंने एक ब्रेड और अंडा लिया है। अंडे और ब्रेड को हम ब्लेंडर में डाल के एक साथ ब्लेंड कर लेंगे। तो आइए चलते हैं, देखते हैं हम ये किस तरीके से बनाते हैं। सबसे पहले हम इसके अंदर ये अमेज़ा डाल देंगे, अंडे और डबल रोटी का। उसके साथ नमक, लहसुन पाउडर, कुटी हुई मिर्चें, काली मिर्च कुटी हुई, उसके साथ हरा धनिया और साथ में मैं तकरीबन 2 टेबल स्पून ऑयल डाल दूँगी और इसके बाद मैं इसके टिक्के बना लूँगी। पहले इसको मिक्स करूँगी, इस तरह से डाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया और उसके बाद फिर मैं इसकी जब टिक्के बना लूँगी तो मैं आपको बताऊँगी कि किस तरह से टिक्के बनेंगी। कीमे में सारा मसाला हमने मिक्स कर लिया है और अब हम आपको बताते हैं कि इसकी टिक्कियाँ कैसे बनाते हैं। अब हम अपनी हथेली पे हल्का सा पानी लगा के और इस तरह से टिक्कियाँ बनाते जाएंगे, जो तकरीबन एक हथेली के बराबर होगा। और आपकी मर्ज़ी है, आप छोटी बनाएं, बड़ी बनाएं, इस तरह से हम कर के रखते जाएंगे। इस शेप में हमने कबाब तैयार कर लिए हैं, गोल शेप, ना ज़्यादा छोटे ना बड़े। और अब हम इनको थोड़ी देर के लिए 15 से 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। ये मैंने थोड़े से कीमे के बनाए हैं, बाकी जो कीमे हैं उसके मैं बना के टिक्कियाँ इसी तरह से और मैं उसको फ्रीज़ कर लूँगी और जब खाना चाहें हम लोग, हम उसको हल्के घी में फ्राई कर लेंगे। अब ग्रिल में हमने थोड़ा सा ऑयल डाल दिया, यानी तकरीबन 2 टेबल स्पून, और फिर उसके अंदर हमने इस तरह से कबाब डाल दिए। इसको बिल्कुल धीमी आंच पे हम पकाएंगे और फ्राई करने के लिए हम इसको पहले जब ये एक तरफ से अच्छी तरह से हो जाएगा तो फिर हम इसको पलट देंगे। ग्रिल में कबाब फ्राई हो रहे हैं, जब ये हो जाएंगे तो फिर हम पलट के आपको दिखाएंगे। इसके बाद अच्छी तरह से फ्राई हो रहे हैं, जब हल्के हल्के दोनों तरफ से कुक हो जाएंगे तो फिर मैं इसको डिश आउट कर लूँगी। कबाब तैयार हो गए, अब हम इनको डिश आउट कर लेते हैं। लजीज़ रेशमी कबाब तैयार है। इसके साथ हम हॉट सॉस या बारबेक्यू की चटनी या ग्रीन चटनी यूज़ करते हैं। ये बहुत ही मज़ेदार होते हैं, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके साथ ही कराची कुकिंग विद समीना को छोटी सी बात के साथ इजाज़त दें कि हम कभी कभार आपस में कर्ज़ का लेन देन करते हैं। तो कर्ज़ के लेन देन के लिए अल्लाह पाक का कुरान पाक में इरशाद है कि जब भी आप लेन देन करें तो उसके लिए आप लिख लिया करें। और लिखने के अलावा अगर आपके दरमियान में कोई तीसरा शख्स गवाह के तौर पर हो तो इस तरह कर्ज़ के लेने और कर्ज़ के वापस करने में आसानी रहती है। और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लीजिए, और अगर मेरी ये डिश पसंद आई है तो लाइक भी कर लें। इसके साथ ही अल्लाह हाफ़िज़।